गंगावाल ये था गंगावाल जहाँ बदल सिके था वाल तक मारने नहीं मिलेगा खाड़ा खाड़ा कितनी जल्दी तो इतना तो खड़ा ना खुला नहीं आपको क्या उठेगा इधर हो के लीक दीजिए भाई। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, बिरावो क्या हाल है? तभी ऐसी है ठीक है। मैं उमर फरूक तो सारे पे यूट्यूब चैनल वसेब दरंग दोस्तों बिरावो असाए से भाने से दूध की ना ते एक खुशखबरी है वो भी तो नाल शेयर करेंदे से माशाल्लाह। एक गऊ वीआईपी है वो भी तो आपको दिखेंदे थे, एक मंझ भी वीआईपी है वो भी तो आपको दिखेंदे थे ते हुण इन जवान दुहेंदा पे इंदे इंदा कितनी खीर है वो भी तो नाल शेयर करने हैं। सानल जुड़े रहो। कट्टा हो ये बांध के क्या मोटर बांध के रखना तो लीक है ये जल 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 yes watch more मरने काड़ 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 ओ काड़ तेरी दा काड़ काड़ हां तू जब बनेगा हूं ने छुप लिया ए देख रेडी कोई वाला अरे भाई इधर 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 हाँ भाई जानी तो तले हुण चोखा खीर है भाईजान पहला बार है 15 शेर मैं दुए रखना चाहिए ने कोलो पहला 15 किलो एक टाइम दा एक टाइम में माशाल्लाह। ये वो गऊ वैसे देखो जरी 15 किलो खीर देंदी है। पहला बार है वेंदा अरे क्या पे परली साइड का काम है परली साइड से ना कढ़ाई गऊ परते हटी परते और हटा है हाँ सही भाई जानी दा चोखा खीर है भाईजानी का दूजा बार है ते इने कोलो 11 किलो एक टाइम दूध दे माशाल्लाह। हाँ सही दोस्तों बिरावो दूध वगैरह घन की दे उम्मीद करें तो आपको आज का व्लॉग पसंद आ सी ते आज के व्लॉग का करें पैसे एंड सारे चैनल को सब्सक्राइब लाइक शेयर जरूर करें सो इंशाल्लाह मिलसो जल्द नवे व्लॉग है। अस्सलाम वालेकुम।